क्या तुमने सोचा कि कभी कभी हमारी हड्डियों से चटकने की आवाज क्यों आती है? दरअसल हमारी हड्डियों में जॉइंट्स होते हैं और इन जॉइंट्स के बीच में एक चिपचिपा सा गाढ़ा सा लिक्विड भरा होता है जिसे साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं। इस लिक्विड का काम होता है कि हमारी हड्डियों के मूवमेंट को स्मूथ बनाना, फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन करना और हड्डियों को आपस में टकराने से रोकना। पर होता क्या है कि जब हम फिजिकल एक्टिविटीज करते हैं तो ये हड्डियों को खींचता है, तो इन जॉइंट्स के बीच में जो लिक्विड है वो भी खींचता है, जिसकी वजह से लिक्विड में एयर बबल्स बन जाते हैं। जब ये बबल्स बनते हैं और फूटते हैं तब चटकने की आवाज आती है। कुछ लोगों का सोचना है कि हड्डियों को चटकाने से आर्थराइटिस हो सकता है या फिर हड्डियां कमजोर हो सकती है, पर ऐसा कुछ नहीं होता।